हेलो दोस्तों, आज अपन का टॉपिक है वेंटिलेटर की ट्यूबिंग सेट करना एंड वेंटिलेटर्स की सेटिंग्स। ये अपना वेंटिलेटर है SLE 5000 इन्फेंट। इसके अंदर अपन के मोड देखने को मिलते हैं। तो एक्सटर्नली फ्रंट ऑन पेशेंट हो गया, प्रोमैक्सिलरी एयरवे हो गया, फेस गैस टू पेशेंट हो गया और फ्लो सेंसर हो गया। ये अपना बॉक्स है जो अपन फॉर्मेलिन चैम्बर के तौर पर बना के रखा हुआ है। इसके अंदर अपनी डिस्पोजल टूब होती है यूज एंड थ्रो वाली, जो एक साथ मिल जाती है इजीली, इसलिए अपन ने एक बॉक्स बना के रख रखा है इसमें ना। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, ये अपना मिडिफायर होता है जो वाटर को वार्म करता है, पेशेंट को एयर और ऑक्सीजन को गर्म करने का काम करता है। सबसे पहले अपन वाटर टैप लगाएंगे इसमें। वाटर टैप लगाने के लिए अपन को इसको थोड़ा सा नीचे दबाना है। दबाने के बाद में इसको इंसर्ट करना है। इंसर्ट करने के बाद में अपन को ट्यूबिंग्स लेनी होती है। ट्यूबिंग्स कैसे लगानी ये मैं आपको दिखा देता हूँ। अपने पास में सिंपल भाषा में देखी जाए तो दो कलर की ट्यूबिंग होती है, एक तो वाइट कलर की, एक ब्लू कलर की। जो अपन की वाइट कलर की ट्यूबिंग है ये उठानी है आपको, सबसे पहले इजीली आपको समझ में आएगा। तो अपन को ये वाला पार्ट है फ्रंट पेशेंट वाले में कनेक्ट करना है आपको। ये सीधा आपके पेशेंट के ET तक पहुंच जाएगा। इसके बाद आप सेकंड वाली ना हीटर वायर उठाइए। जो हीटर वायर का शब्द कहेंगे जिसके अंदर वायरिंग लगी हुई है, ये हीटर वायर होती है। इसको आपको उठाना है और ये आपके मिडिफायर के अंदर इंसर्ट करना है। ये आपके यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि ये ट्यूबिंग्स नीचे ना गिरे, क्योंकि ये स्टेलाइज है। अगर अपन ज़मीन में टच करेंगे तो फिर अपन इन्फेक्शन का सोर्स होगा। तो इसलिए ये टच ना हो जमीन में। तो एक हाथ से अपन को क्लियर करना है, एक हाथ से अपन को उनको पकड़ना भी है। ऐसे नहीं कि ये ज़मीन में रख दी और अपन कर रहे हैं अपना काम। सेकंड जो ट्यूबिंग आती है अपनी ये आ जाती है फेस गैस टू पेशेंट। इसमें आपको कनेक्टर इधर के लिए इसमें इजीली आराम से ये लग गए। इसके बाद में ये दूसरा जो पार्ट होता है ये भी वापस अपन को मिडिफायर के अंदर इंसर्ट करना है सेकंड वाले पॉइंट में। ये अपना यहाँ से होगा क्लियर। इसके जस्ट बाद अपन लेते हैं प्रोमैक्सिलरी एयरवे। ये एयरवे की है जो अपन को इसमें लगानी है वेंटिलेटर के इधर की इधर। ये पार्ट आपका हो जाएगा जो अपन के इसमें कनेक्ट होता है। सेकंड जो ट्यूबिंग होती है इसके आगे कनेक्टिंग जो अपन को इधर बेस में रखी है, इसको अपन को यहाँ कनेक्ट करना है। ये पार्ट हमारा ET कनेक्टर कंप्लीट हो गया। इसके साथ में अपन एडाप्टर भी लगा सकते हैं और लगाना भी जरूरी होता है। ये एडाप्टर होता है जो रेड कलर का अलग ही दिखेगा, इसको अपन को कम्प्लीटली लगाना है। अब अपन बात करते हैं हीटर वायर की। सबसे पहले अपन लगाते हैं हीटर वायर। हीटर वायर में अपन को मिडिफायर के अंदर दिया हुआ है, इनका से सॉकेट बना हुआ है, उसी हिसाब से अपन को इनको इंसर्ट करना है। इसमें 3 पॉइंट आते हैं, वो अपन को लंबी वाली लेनी है। फर्स्ट पॉइंट यहाँ लगेगा, सेकंड पॉइंट आपके जस्ट मिडिफायर के ऊपर लगेगा, और इसका जो थर्ड पार्ट है वो अपन का यहाँ जाके कनेक्ट होगा। एक वायरिंग कंप्लीट होगी। अपन को सेकंड वायर उठानी है। सेकंड वायर में आपको इसी की तरीके से दूसरा लॉक लेना है, इजीली लेना है, क्योंकि इनके अंदर बहुत छोटे छोटे वो सेंसर होते हैं। तो ऐसे नहीं कि अपन को ज़बरदस्ती बना, नहीं तो ये टूट जाएंगे। इसलिए इजीली अपन को लिया। इसके अंदर 2 दिए हुए हैं, क्योंकि कई बार एक ख़राब हो जाए तो एक यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अपन को जब तक यूज़ सही है तो अपन को 3 पिन वाली लेनी है। तो ये साइड पीछे की साइड इसमें लॉक दिया हुआ है, ये अपन की साइड में यहाँ कनेक्ट हो जाएगी। अब अपन की यहाँ की ट्यूबिंग सारी कंप्लीट। अब अपन का बचा फ्लो सेंसर। फ्लो सेंसर बाद में ही लगाना है, क्योंकि ये ज़मीन में टच नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये पेशेंट तक पहुँचता है। और दूसरी बात ये थोड़ा महंगा भी होता है, तो इसका प्रॉपर ध्यान रखना है अपने को। फ्लो सेंसर को जैसे ज़बरदस्ती नहीं घुसाना, क्योंकि इसके अंदर भी छोटे छोटे तार की जो वायरिंग है, ये अगर एक भी मुड़ गई तो ये फिर ख़राब हो जाएगी। इसलिए इसको आराम से घुसाना है। इसके बाद में अपन को उठाना है फ्लो सेंसर। फ्लो सेंसर क्या होता है, ये अपना फ्लो सेंसर होता है जो अपन अच्छे से कवर करके रखा हुआ है। सॉरी, ये फ्लो सेंसर होता है अपना। इसके अंदर इसके पॉइंट बने हुए हैं कि इसको किस तरीके से लगाना है। तो इसमें जो लाइन दी हुई है इसको अपन को ईजिली ऐसे कनेक्ट करना है। अब आ जाएगी, इसका मतलब ये लग गया। ये अपन की ट्यूबिंग्स होगी कंप्लीट। इसके बाद में अपना आता है टेस्ट लंग। टेस्ट लंग क्यों लेते हैं कि अपन को वेंटी को कंप्लीटली चेक करके ही पेशेंट को लगाना आता है। तो अभी अपन का कंप्लीटली ट्यूबिंग सेट है। अब अपन देखते हैं वेंटिलेटर को चालू करके उसकी सेटिंग्स क्या है। तो इसको चालू करने के लिए इसके स्विच ऑन का जो बटन है वो पीछे की साइड दिया हुआ है। इसको थोड़ी देर प्रेस करके रखना और प्रेस करने के बाद छोड़ देना। तो ये वेंटिलेटर अपना ऑन हो चुका है। धीरे धीरे जैसे ऑन होगा, ऑन होने के बाद में अपन को इसकी जो वेंटिलेटर्स की सेटिंग्स है वो होती देखनी है। वेंटिलेटर की सेटिंग्स में क्या क्या होता है, जैसे वेंटिलेटर में सबसे पहले आता है मोड, जो लिखा हुआ है मोड सेलेक्ट।
अपन को मोड सेलेक्ट करना है, कौन सा मोड करना है, कौन से पेशेंट को अपन को कौन से मोड पर लेना है, ये अपन को डॉक्टर साहब बताएंगे। तो अपन उस हिसाब से ये मोड सेट कर सकते हैं। इसके अंदर सारे मोड दिए हुए हैं, जैसे CMB, PSV, HOPO ओनली, CPAP, PTB, SIMB, HOPO प्लस CMB। अब अपन को जोन से भी जब आपको कंफर्म करना है कौन से मोड पे आपको लेना है, जैसे मेरे को आज SIMB मोड पे लेना है तो मेरे को SIMB पर टच करना है, उसके बाद अपन को कंफर्म करना है। जैसे अपन कंफर्म करेंगे तो अपन का मोड सेलेक्ट हो गया है, यहाँ लेकर आ जाएगा SIMB मोड। इसके बाद में अपन की जो सेटिंग्स आ जाती हैं कि इसमें क्या क्या होती हैं, जैसे BPM, TI हो गया, PEEP हो गया, PIP हो गया। ये सेटिंग्स को अगर अपन को करना है तो कैसे करेंगे, जैसे मुझे BPM को बढ़ाना है तो बटन दिए हुए हैं, क्योंकि पूरा स्क्रीन टच है तो अपन को BPM को टच करना है, साइड में बटन आ जाते हैं तो अपन इनसे बढ़ाने का घटाने का काम कर सकते हैं। जैसे मेरे को इसको 40 करना है तो मैं इससे की मदद से मैं इसको 40 कर दूँ। उसके बाद में वापस से मुझे इसको टच करना है तो ये सेव हो गया। ऐसे ही मुझे पीप को 5 करना है तो वही पीप पर टच किया, बाद में कर्सर आ गया, उसी को अपन बढ़ाया और मैंने को 5 कर दिया। ऐसे ही PIP को बढ़ाना है तो उसी को उस पर टच करना है, उसको 15 कर दिया तो ये कर। ऐसे FiO2 को इनको बढ़ाना होता है तो इसी से बढ़ता है और इसी से अपन को करते हैं। ये अपन की होगी सेटिंग्स। इसके बाद में दूसरा आता है अपन को फ्लो सेंसर एंड ऑक्सीजन को कैलिब्रेशन करना है। तो वो अपन कैसे करेंगे, फ्लो सेंसर को कैलिब्रेशन बहुत ज़रूरी करना, नहीं तो बार बार अलार्म देगा वेंटिलेटर ना। तो ये अपन यहाँ टच करेंगे तो इसमें लिखा हुआ गया ऑक्सीजन और फ्लो सेंसर। तो फ्लो सेंसर को आप टच करोगे, टच करते ही ये लिखा आ गया कैलिब्रेशन। तो आपको सबसे पहले इसको वापस से ट्यूबिंग से हटाना है, हटाने के बाद में आपको फिंगर एंड थंब की सहायता से इसको ऐसे कवर करना है और कैलिब्रेट कर देना है। जैसे कैलिब्रेट करेंगे तो लिखा आ जाएगा प्लीज वेट, अपन को वेट करना है। ऐसे ही वेट करने के बाद में आ गया कैलिब्रेशन कंप्लीट, यानी कि अपन का जो प्रोसीजर अपन जो कर रहे थे वो कंप्लीट हो गया है। अपन ने इसको वापस से ऐसे कर दिया। इसके बाद इसको ऑक्सीजन कैलिब्रेट करना है, उसको अपन को कुछ नहीं करना, सारी कैलिब्रेट पे ही छोड़ना है, वो ऑटोमेटिक कैलिब्रेशन ले लेगी। ये अपनी वेंटिलेटर्स की सेटिंग होती है और ये ट्यूबिंग होती है। अगर इसके बाद में अगर कोई भी मोड अपन को चेंज करना होता है या सेटिंग्स चेंज करनी होती है, वही अपन वापस मोड सेलेक्ट करते हैं। या पीप अगर प्रेशर अपन को बढ़ाना तो जिस चीज़ को बढ़ाना घटाना उसी को टच करना होता है तो साइड में बटन आ जाते हैं, इनको अपन अप डाउन कर सकते हैं। ये अपने वेंटिलेटर की नॉर्मल सेटिंग्स होती है। थैंक यू, धन्यवाद।